من اسمه دواء وذكره شفاء. له الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. صلوات بجي محمد علي محمد. آپ سے گزارش کریں گے بانیان مجلس کے مرحومین، اپنے مرحومین اور تمام شہداء کو شامل کر کے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخش دیجیے گا. بسم اللہ. صلوات عنایت فرما دیجیے محمد علی محمد. اس سے بہتر انداز میں بلند آواز سے ایک صلوات بھیج دیجیے گا. ایدان محترم، بات ہماری ہو رہی ہے ان مجالس میں اصحاب علی. جو لوگ آج ظاہر ہے کہ صرف آج کی مجلس میں آئے ہیں، تو ان کے لیے دو منٹ میں بتا دیتے کہ چیلوم کے دن سے یہ سلسلہ جاری ہے. ایک عنوان دے دیا گیا تھا، ایک موضوع دے دیا گیا تھا، اور موضوع ہے اصحاب علی. مولا عارفان کے اصحاب، سب کا تو ذکر نہیں آ سکتا، لیکن جتنوں کا ہو پا رہا ہے اتنوں کا ہم ذکر کر رہے ہیں، اور ان میں سے اکثریت ایسوں کی ہے جو صحابی رسول بھی ہیں اور علی کے صحابی بھی ہیں. رسول کے بھی جانثار ہیں، علی کے بھی جانثار ہیں، لیکن ان کی خوبی یہ ہے، ان کی خاصیت یہ ہے، ان کی پہچان یہ ہے کہ علی سے تعلق ہونے کی بنا پہ ان کا وہاں ذکر نہیں کیا جاتا. مطلب جانتے سب ہیں، ذکر نہیں کرتے. پتہ نہیں کیا صحابہ کا معیار کیا ہے، مجھے نہیں معلوم. میں اصحاب رسول کا ذکر کر رہا ہوں، ان اصحاب ذکر کا جن کے نام بھی سب جانتے ہیں. مطلب سلمان فارسی کو کون نہیں جانتا، ابو ذر غفاری کو کون نہیں جانتا، ابو ایوب انصاری کو کون نہیں جانتا، جابر ابن عبداللہ انصاری کو کون نہیں جانتا، جناب مقداد کو کون نہیں جانتا، جناب عمار یاسر کو کون نہیں جانتا، آج جن کا ذکر کریں گے جناب حذیفہ یمانی کو کون نہیں جانتا، جناب حجر ابن عدی کو کون نہیں جانتا. لیکن بھائی ہمارا یہی تو سوال ہے کہ آپ تو بڑے چیمپئن بنے ہوئے، ٹھیکیدار بنے ہوئے، آپ نے تو ٹھیکہ لیا بھائی صحابہ کا، تو بھائی یہ بھی تو صحابہ، ان کا بھی تو کبھی ذکر کیا کیجیے. پھر جب پیچھے جاتے ہیں تو معلوم ہے کہ نہیں، کیونکہ جس کا بھی تعلق علی سے بنتا ہے. اب مسئلہ سمجھ میں آ گیا. یار اچھا، گزارش کریں گے، وہ ہمارا مجمع بھی اب سننے والا آ گیا، تھوڑا تھوڑا سا آگے تشریف لے آئیے، درود بھیجتے ہوئے آگے بڑھائیے، آسانی ہو جائے گی ہمیں بات کرنے میں. جزاک اللہ. ایک دوسرے کو نہ دیکھیں، آگے بڑھائیں، درود بھیجتے بلند آواز سے آگے بڑھائیے. جزاک اللہ. یہ میں نے چند نام لیے، تو ہم بھی بہت سارے نام ہیں جو ہم لیتے چلے جا رہے ہیں، آپ کے سامنے بیان کرتے چلے جا رہے ہیں، لیکن میں نے خاصیت بتا دی نا. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلے کے ان سب کا رشتہ کہاں جڑا ہے؟ مولا عارفان کے ساتھ. تو ہم نے بھی طے کیا کہ سارا سال صحابہ کا ذکر کریں گے. پچھلے سال بھی کیا تھا ماشاءاللہ، اس سال بھی کر رہے ہیں، کرتے رہیں گے، کیونکہ میں نے آپ کو بتا دیا 950 صحابیوں کی فہرست میرے پاس ہے. ویسے 1100 سے زیادہ ہیں، لیکن 950 کی ہے. اب دیکھیں کس کے پاس صحابہ کی تعداد زیادہ ہوگی، اب دیکھیں کون صحابہ کا ذکر زیادہ کرتا ہے. میں تو اپنے نئے پڑھنے والوں کو بھی کہہ رہا ہوں کہ نئی میٹر تو مجھ سے آ کے لے لو، میں دے دوں گا، اور پڑھو، خوب پڑھو صحابہ پہ، اتنا پڑھو کہ یہ خود چلانے لگے کہ بند کرو بند کرو بند کرو، یہ ذکر بند کرو. اتنے صحابی ہیں میرے پاس، ہمارے پاس بلکہ، اور بلکہ تاریخ میں اتنے صحابی ہیں. صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. تو جو صرف آج کی مجلس میں آنے والے تھے ان کو بتا دیا میں نے پس منظر، تو اب ان کو ذہن ذرا میرے ساتھ ہو جائیں گے. تو ایک موضوع چل رہا ہے، موضوع پہ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اسی موضوع عنوان کو لیں. تو آج پہلی شخصیت جس کا آج ہم جس سے ذکر کا آغاز کریں گے، ان کا نام ہے جناب حذیفہ یمانی. حذیفہ یمانی کتنا مشہور نام ہے، میں ایسا نام تو نہیں رہا کہ کسی کو نہیں معلوم ہو، حذیفہ یمانی ہے. تعارف پہلے کرا دیں ان کا، یہ ہے کون؟ یہ حذیفہ یمانی، یمانی نام نہیں ہے، یمانی ان کا قبیلہ بھی نہیں ہے.
हुजैफा बिन हसील या हुजैफा बिन हुसैल, ये इनका नाम है। हुसैल इनके वालिद, एजाज ये कि इनके वालिद भी जंगे उहद के शहीद हैं, जंगे उहद के शहीद हैं। हुसैल, जनाबे हुसैल जंगे उहद में शहीद हुए। इनका मसला ये है कि जब ये इस्लाम लाए, जमाने जाहिलियत में कोई अफराद के कत्ल वत्ल का मसला था तो ये यमानी जो कबीला था मदीने में जो आबाद था, जिनको अंसार यमानी कहा जा गया बाद में इस्लाम लाने के बाद, अंसार यमानी के साथ हम पैमान हम अहद हो गए। उस अहद के तहत ये पाबंद थे कि मुशरिकीन मक्का के खिलाफ किसी लड़ाई में हिस्सा ना लें। जंग बद्र आ गई, बद्र का मौका आ गया, अब ये परेशान, वो अहद बांधा, अभी तक वो यमानी कबीला इस्लाम नहीं लेकर आया था, लिहाजा अहद उनका मुशरिकीन के साथ बाकी था, अब ये परेशान हो गए। हुजूर की खिदमत में आए कि अल्लाह के रसूल, अल्लाह जानता है मैं लड़ाई के लिए तैयार हूँ, मैं तैयार होकर आया हूँ, लेकिन मसला ये है कि मैं यमानी कबीले के साथ हूँ और इनका मुआहदा है मुशरिकीन मक्का के साथ जंग में हिस्सा ना लेने का, मैं क्या करूँ। तो अब देखिए हुजूर ने क्या फरमाया, हुजूर फरमाते कि नहीं, अपने अहद व पैमान की पाबंदी करो। हालांकि कितनी बड़ी लड़ाई है जंगे बद्र, फैसला कुल लड़ाइयों में से एक लड़ाई है, सर का बेटा बंद कर दे, मोबाइल बंद कर दे, वो बना रहे हैं, तुम लोगों के मोबाइलों से जान नहीं छुटती मेरी, सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। अब कितनी बड़ी लड़ाई, फैसला कुल जंगों में से एक जंग, फैसला कुल लड़ाई, और उसमें अफराद की कितनी कमी, असलहे की कितनी कमी, दो घोड़े, घोड़े कितने, क्योंकि घोड़े जंग के काम आते थे, ऊंट तो थे 50-60 मगर ऊंट लड़ाई के लिए नहीं होते थे, सामान रखने के लिए, खाना पीना खेमे वेमे ये सब लादने के लिए होते थे। लड़ाई का जानवर कौन सा था, ऊंट, घोड़े, घोड़े कितने, दो। और कुछ ऐसे भी चले आए थे जिनके पास हथियार भी नहीं था, यूं ही आ गए थे कि चलो दुश्मनों से लड़ेंगे, उन्हीं में से किसी की तलवार छीन के लड़ेंगे, जज्बा था ना, ऐसी लड़ाई की जिसमें हथियार पूरे नहीं, आदमी पूरे नहीं। अल्लाह के रसूल क्या कह रहे हैं, क्या फरमाने अल्लाह के रसूल के, नहीं, अपने अहद पैमान पे कायम रहो, अहद पैमान को पूरा करो, इंशाल्लाह अल्लाह तुम्हारे लिए रास्ता निकाल देगा। तो बड़ी बददिली के साथ वापस हो गए कि अहद पैमान पे बाकी रहने का हुक्म दे दिया किसने, अल्लाह के रसूल ने। मुआहदा बेशक काफिरों से सही, लेकिन जब तक मुआहदा बाकी है यमानी कबीले का उनके साथ, तुम हम पैमानों रहो, क्योंकि यमानियों के साथ हम पैमान हो गए थे तो उनका लकब पड़ गया था हुज़ैफ़ा यमानी। क्या नाम हो गया था, हुज़ैफ़ा यमानी। और दूसरी इनकी खासियत ये थी कि जब वो सीगे उखवत पढ़ा जा रहा था ना अंसार और महाजरीन में, तो ये तो मदीने के थे ना, हुज़ैफ़ा यमानी तो यहाँ के थे, अंसार यमानी में से थे, लिहाजा इनका सीगा किससे पढ़ा गया, अम्मार यासिर के साथ, अम्मार यासिर वहां से आए थे, कलम ने इनका जिक्र कर दिया ना, जिस हद तक कर सकते थे, दायरे हक तो अदा नहीं हो सकता, लेकिन जहां तक जिक्र कर सकते थे हमने कर दिया था जनाब अम्मार यासिर का, जनाब अम्मार यासिर के साथ इनका सीगे उखवत बांधा गया था। एजाज क्या है इनका, जिसकी वजह से भाई लोग जिक्र करते हुए इधर उधर हो जाते हैं, है ना, हिचकिचाते हैं, वजह हम बता देंगे ना, और हर जगह लिखी है, सबने लिखी है। अच्छा, ये ऐसे वाकयात हम आपसे पढ़ रहे कि जिससे फरार मुमकिन नहीं, फरार मुमकिन नहीं, क्योंकि सबने लिखा, हर जगह लिखा, बताते नहीं है, क्योंकि मालूम है कि हमारे लोग पढ़ते तो है नहीं, जो मैं मस्जिद से खड़ा होकर कह दूंगा वही मान लेंगे, खत्म हो गई बात, उनको पता है घर जाके से किताब कहाँ पढ़नी, हमारी तो फिर कुछ दो चार किताबें पढ़ने वाले मिल जाएंगे आपको, हम बताने वाले हम जैसे तालिबे मिल जाएंगे आपको, वहाँ तो मसला ही नहीं, वहाँ जो कह दिया बट ठीक है, हर फिर आखिर जुमे के खुतबे में जो कह दिया उन्हें बट खत्म हो गई, यही कह रहा है जो सही कह रहा है, यही कह रहा होगा। साहिबुस्सिर रसूल, साहिबुस्सिर यानी हमराज, साहिब असरार भी कहा जाता है इन्हें, यानी रसूल के राजों के रखने वाले, साहिब सिर, राजों का रखने वाला, समझ गया ना, साहिब का माना समझ गया ना, साहिब सिर जिसके पास राज है, यूं समझिए ना, साहिब किताब, अब समझ में आ रहा है, साहिब फलां फलां चीज का मालिक, फलां चीज का मालिक, तो साहिब सिर रसूल यानी रसूल के असरारों का निगहबान या रखने वाला, हुजूर के राजों का अमीन। कौन सा राज, राज ये था कि हुजूर ने इन्हें मुनाफिकीन के नाम बता दिए थे, किसके नाम बता दिए थे और कब बता दिए थे, तबूक से वापसी पे, तबूक से वापसी में एक पहाड़ी घाटी उबूर करना थी
और मुनाफिकीन ने मंसूबा बना लिया था हुजूर के माज़ अल्लाह कत्ल करने का मंसूबा बनाया था, माज़ अल्लाह तारीख है सारे। उसमें था कि पतली पगडंडी से गुजरना था हुजूर के हैवान को, और हुज़ैफ़ा यमानी साथ बाग था में सलवार भेजिए। नहीं, मिलकर जरा बुलंद आवाज से सलवार भेज दीजिए। तो ऊपर से एक भारी पत्थर फेंकना था जिससे आपकी सवारी जहरे बिदक जाती, इसको उर्दू में कहते हैं, और वो घाटी में गिरती। यह मंसूबा था शम, लेकिन अल्लाह ने वही के जरिए अपने रसूल को बाखबर कर दिया, बता दिया अपने हबीब को कि यह रास्ते में नक्शा है। तो अंधेरा था रात का, छुपे हुए थे, बादल भी छाए हुए थे, बिजली चमकी, यूं कहिए कि मुनाफिकीन पर बिजली गिरी, बिजली चमकी, हालांकि नकाब पहने हुए थे। अल्लाह के रसूल ने नाम लेकर आवाज दी, फला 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 फला, क्या कर रहे हो वहां? और वो जैसे उनको मालूम है कि रसूल तो पहचान के भागे, वहां से भागे, आगे थे, बाकी लोग पीछे थे, लश्कर पीछे था। जब यहां से निकले, हुजूर मुस्कुराए, क्योंकि मालूम है क्यों जमा हुए थे। हुज़ैफ़ा यमानी का नहीं, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है, मेरे इल्म में तो नहीं है। कहा कि सुनो, इन्हीं ने नक्शा साजिश यानी तैयार की थी मुझे कत्ल करने की, अल्लाह ने मुझे खबर दी वही के जरिए, और सुनो तुम्हें नाम बता रहा हूं, राज में रखना। 12 आदमियों के नाम बताए, कितने आदमियों के? 12 आदमियों के नाम बताए, ये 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 ये, खबरदार किसी को बताना नहीं। जब ही तो ये मनसब मिला साहिब सिर का, तो कहा जनाब हुज़ैफ़ा यमानी ने कि अल्लाह के रसूल जब मालूम है तो उनको खत्म करें, कत्ल करें। नहीं, लोग ये कहेंगे कि जब इस्लाम ताकतवर नहीं था तो सबको साथ रखा, अब जब ताकत आ गई तो अपने ही लोगों को, वो तो ये कहते ना अपने ही लोग, लोगों की नजर में तो वो अपने थे ना। अब नाम थोड़ी मालूम, ना हमें मालूम, ना आपको मालूम, ना किसी को मालूम, हमें क्या मालूम भाई। जो भी थे तो मुनाफिक ना, जो भी थे मुनाफिक थे, और जो रसूल की माज़ अल्लाह कत्ल की साजिश तैयार करे, क्या उस पर भी लानत नहीं भेजें क्या? नहीं, आप बता दीजिए भाई, हम उस पर भी नहीं भेजेंगे लानत, क्योंकि हम जानते हैं कि जिस पर लानत पहुंची नहीं खुद ही पहुंच जाती है ना। अब पूछना पड़ता है कि भाई अबू जहल पे लानत भेजूं नहीं भेजूं, कल को कोई खड़ा हो जाएगा, मेरा दादा है, कैसे बुरा कर लेके दिया तूने, मेरा परदादा है, मेरा शजरा उसी से चला है, हम क्या करें भाई, तेरा शजरा वहां से चला है तो हम क्या करें, हमारा इसमें क्या कसूर है? लेकिन अब तो मसला हो गया, एक एक के लिए पूछना पड़ेगा, भाई बताओ भाई इस पर लानत भेजे नहीं भेजे, हम लिस्ट बना रहे हैं, वो उनको भेज देंगे, भाई सारे नाम है बताओ इनमें से किस पे लानत भेजनी है किस पे नहीं भेजनी। ये आईना उनको दिखाया जाएगा कि देखो भाई आईना देख लो, इसमें बता दो, लिस्ट बना दो किस किस से, ताकि मसला लानत भेजने का नहीं है, कम से कम हमें इतना तो मालूम हो कि तुम्हारा रिश्ता है कहां कहां, तुम्हारे सिरे मिलते कहां कहां, हमें भी तो मालूम हो ना, हमें पता ही नहीं चल रहा आज तक कि उनकी नस्लें गई कहां। आज तो मौका मिला, 14 सदियों के बाद सबके चेहरों से नकाबें उतर रही हैं, समझ में आ रही है बात? खैर जनाब, चलिए नाम बता दिए गए। अब जनाब सारे मुसलमानों को मालूम था मदीने में ये साहिब सिरे रसूल, पूछते थे लोग आके, भाई अच्छा इतना बता दो कि मेरा नाम है कि नहीं, तो भाई इतना बता दिया तो बात ही खत्म हो गई। फिर तो लोग ये देखा करते थे हुज़ैफ़ा यमानी किसके जनाजे पर है, किसके जनाजे पर नहीं, उससे पहचानते थे मुनाफिकों को, बस इतना यही जुमला काफी है, किसके जनाजे पे हाजिर है, किसके जनाजे पे गैर हाजिर, समझ लेते थे जिसके जनाजे पे हुज़ैफ़ा मदीने में होने के बावजूद नहीं आ रहा, ये उसी फेहरिस्त में मुनाफिकीन की शामिल है। सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। अब आइए और इनकी खासियत आपको बताएं, पहले इधर की बताएं ना, फिर बताएं कि अली से रिश्ता क्या था इनका। इनको खास इल्म तालीम दिया था
अल्लाह के रसूल ने, माजी का भी और मुस्तकबिल का भी। और लोग इनसे बातें पूछा करते थे, ये हल्की फुल्की बातें बता देते थे। और जब लोग कहते थे इतनी बातें खबरें कहां से देते हो, तो कहते अगर मैं तुम्हें वो खबरें दे दूं जो अल्लाह के रसूल ने मुझे दिए तो तुम मुझे मार डालोगे, अगर मैं तुम्हारे सामने अपना सीना खोल दूं, उलूम का इजहार कर दूं तो तुम मुझे मार डालोगे, मुझे जिंदा नहीं छोड़ोगे, इतना इल्म है मेरे पास। फिर कहते हद्दसनी रसूल, अल्लाह के रसूल ने मुझसे बयान किया। क्या बयान किया? बल्कि मुझे बताया, मुझे सिखाया, मुझे अल्लाह के रसूल ने सिखाया जितने भी इल्म है जो गुजर गया। माकाना वमा यकून, बेमाकाना वमा यकून, हत्ता तकुम सा, कयामत तक जो होने वाला है, जो हो चुका, ये सारा इल्म अल्लाह के रसूल ने मुझे दिया है। ये तारीखों में किसका? जनाब हुज़ैफ़ा यमानी का फरमान। तो हुज़ैफ़ा यमानी इमाम नहीं है भाई, नबी नहीं, पैगंबर नहीं, लेकिन उसका ऐलान तारीख में मौजूद है कि अल्लाह के रसूल ने जो हो चुका वो भी मुझे बढ़ा दिया, जो होने वाला है वो भी मुझे, जो होने वाला कयामत तक का इल्म मुझे दिया है। जब हुज़ैफ़ा यमानी के इल्म का ये आलम है, तो हुज़ैफ़ा यमानी जिस अपने आप को जिसका गुलाम कहता है, उस अली के इल्म का क्या आलम होगा? क्यों थे अली के साथ? अब आपको बता रहे ना, पहले ये तारुफ बता दिया मैंने, ये मकाम है हुज़ैफ़ा यमानी का। एक और बात बता दे, इतना बुजुर्ग मकाम है इनका, क्योंकि साहिब उसर है ना, साहिब असरार रसूल, अरकान अरबा में से एक है, अली के अरकान अरबा में से एक हुज़ैफ़ा यमानी अली के। क्यों? अब आइए पहले एक छोटा सा तारुफ और इनका करा दें। दूसरे दौर में इन्हें मदाइन का वाली बनाकर भेजा गया, वहां वाली रहे, फिर इन्हें वापस बुलाया गया और भाई जनाब सलमान फारसी को भेजा गया। मदाइन की खसूसियत ऐसी थी कि वहां मजबूर थे, हमेशा कोई ना कोई अली का चाहने वाला रहे वहां, वरना लोग नहीं सुनते थे, नहीं मानते थे। आखिर में भी आप देख रहे हैं जनाब मुख्तार के चचा वहां पर मौजूद थे ना, हमेशा मदाइन में एक ना एक अहले बैत का चाहने वाला रहा काफी अरसे तक। उसके बाद जाहिर हालात बदल गए जब बनी उमैया की सारी हुकूमत आ गई, बनी अब्बास वो अलग, लेकिन इस वक्त यह हाल था। फिर तीसरे दौर में दोबारा इनको भेजा गया, किसे? जनाब हुज़ैफ़ा यमानी को मदाइन का वाली बना के। जब मौला का दौर शुरू हुआ तो जब भी ये वहां, और वहां पर जैसे इनको इल्म हुआ कि मदीने में अली की बायत हुई, इन्होंने पूरा जनाब जमा किया मदाइन में कि जामा मस्जिद में सबको, लोगों को ऐलान किया ये बेहतरीन फर्द इस मस्तद पर बैठा है, मदीने के लोगों ने इताअत कर ली, मैं अपनी इताअत का ऐलान करता हूं और तुम सबको अली की बायत मेरे हाथ पे करनी होगी, बैत ली। उसके बाद ये चंद दिन जिंदा रहे। इनके दो बेटे सफान और सईद मरने से पहले उन्हें वसीयत करते मदाइन में, क्योंकि अली ने भी बाकी रखा ना इनको, जब मौला की जाहरी अमारत आई तो मौला ने भी इनको उस मनसब पे बाकी रखा। तो उसके बाद ये मुख्तसर अरसा जिंदा रहे, जंगे जमल सिफीन नहरवान से पहले इनका इंतकाल हुआ। बच्चों को बुला के वसीयत की, वसीयत की, देखो खबरदार ऐसा ना हो कि अली के दामन को छोड़ देना, तुम्हारी बका इसी में है कि अली का साथ देना, अली की हमरकाबी में रहना। और ये दोनों बेटे जब सिफीन की जंग में अली के हमरकाब थे, और हुज़ैफ़ा यमानी के दोनों बेटे सिफीन में शहीद हुए, दोनों बेटे सिफीन में, सफान बिन हुज़ैफ़ा और सईद बिन हुज़ैफ़ा, ये दोनों के दोनों अपने बाप की वसीयत पे अमल किया, हुक्म पे अमल किया। आइए अब आइए अली से ताल्लुक क्या है इनका, वो आपको बताएं। सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। असबग इब्न नबाता, उनका जिक्र शायद आ जाएगा इंशाअल्लाह आइंदा दिनों में, मौला के साहबी चाहने वाले, ये नकल करते हैं सिफीन का वाकया कि जैद इब्न सुहान मौला के साहबी जख्मों से चूर होकर गिरे, मौला उनके सराहने पहुंचे, आंख में आंसू आए, सर यहां पर जान निकलने वाली है, और कहते हैं कि मैंने जैद, मैंने तुझसे कुछ नहीं देखा सिवाय ये कि तूने माले दुनिया से बहुत कम इस्तेमाल किया और बहुत ज्यादा अल्लाह की राह में खर्च किया, नेकियों के सिवा मैंने कुछ नहीं देखा। और वो जाते जाते आखिरी जुमले कहता है कि अल्लाह गवाह है, ऐ मेरे अमीर, ऐ मेरे मौला, ऐ मेरे सैयद, मैंने तुझ जैसा पेशवा कहीं नहीं पाया, मुझे कोई अफसोस नहीं कि मैं तेरे कदमों पर अपनी जान निछावर कर रहा हूं, क्योंकि
अब कहेंगे जनाब हुज़ैफा के दरमियान में इनका जिक्र कहां से आ गया? कहते क्योंकि मैंने खुद हुज़ैफा यमानी से सुना। ज़ैद इब्ने सुहान कहते हैं कि मैंने खुद हुज़ैफा यमानी से सुना कि काला रसूलुल्लाह, कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया अलीयुन अमीरुल बररा व कातिलुल फजरा व मंसूरुम मन नसरा व मखज़ूलुम मन खज़ला। मैंने खुद हुज़ैफा यमानी से सुना कि उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अली तमाम नेक लोगों का अमीर, जितने भी नेक लोग हैं उनका अमीर और फाजिरों का कातिल। अल्लाह उसकी मदद करेगा जो अली की मदद करेगा, अल्लाह उससे दुश्मनी करेगा जो अली से दुश्मनी करेगा। अलान्नल हक माहू, अलान्नल हक माहू, अलान्नल हक माहू फयक्तबे ऊ हो। कहते आगा हो जाओ, मरते मरते लोगों से कह रहे आगा हो जाओ, हक अली के साथ है, हक अली के साथ है, बस इसका इत्तिबा करो और इसका साथ दो। ये जनाब हुज़ैफा यमानी से रिवायत मरते मरते शहीद होते होते ज़ैद इब्ने सुहान नकल कर रहा है कि मैंने, क्योंकि हुज़ैफा तो दुनिया में नहीं रहे थे ना, मैंने हुज़ैफा से खुद सुना, इसलिए यकीन के आलम में जान दे रहा हूं कि मेरा इमाम वो है जिसके लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तमाम नेक लोगों का अमीर है, जहां भी नेकी होगी अमीर है, अली उनका अमीर होगा। सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। मौला के फजाइल बयान करने पर इन पे इल्जाम लग गया कि ये गुलू करते हैं। क्या करते हैं? गुलू करते हैं, हद से आगे बढ़ जाते हैं, ये है वो है। तो रबिया इब्ने मालिक, सहाबी तो नहीं है, गालिबन ताबेईन में से हैं, ये एक दिन खिदमत में पहुंच गया, भाई हुज़ैफा आप पर ये बड़ा इल्जाम लगता है कि आप जब अली का जिक्र आ जाए तो आप हद से ज्यादा बढ़ जाते हैं, बहुत ज्यादा बोलने लगते हैं, कुछ मुझे भी बता दें अली के बारे में, मैं भी कुछ आपके मुंह से सुनना चाहता हूं ताकि मुझे मालूम हो आप क्या कहते हैं। तो हुज़ैफा ने कहा सुन, उम्मत रसूल के सारे आमाल को एक पलड़े में रख दे। रसूल नहीं, उम्मत इस्लाम के, उम्मत मुस्लिमा के सारे आमाल को एक पलड़े में रख दे और अली का कोई एक अमल दूसरे पलड़े में रख दे। कोई एक अमल, किसी खास अमल को नहीं कहा, कोई एक अमल दूसरे पलड़े में रख दे, अली का पलड़ा भारी होगा। यानी उसका कोई सा भी एक अमल पूरी उम्मत के अमाल से बढ़कर, वो जनाब कह ले लोग सही कहते हैं तो गुलू करता है, गुस्से हो गए ना, गुस्से हो गए, लोग सही कहते हैं गुलू करता है, ये क्या बात हुई? कहते सुन मुझसे, ये क्या बात हुई मैं तुझे बताता हूं, सुन मुझसे। खंदक के दिन अम्र इब्ने अब्दवत खंदक कबूर करके आया। अब देखिए दलील, तारीखी दलील दी हुज़ैफा ने, कहते खंदक के दिन अम्र इब्ने अब्दवत और उसके साथ ही खंदक कबूर करके आए, वो चिल्ला रहा था, मुबारिस तलब कर रहा बार बार, आओ आओ, और इधर लश्कर में कोई ऐसा ना था जो उसकी आवाज का जवाब देता, कोई भी ऐसा ना था जो उसकी आवाज का जवाब देता, सिर्फ अली उठता था बार बार, सिर्फ अली उठते थे बार बार और अल्लाह के रसूल बिठा देते थे, यानी जैसे चाह रहे हो कि हुज्जत तमाम हो जाए, जिसको आना हो आ जाओ, कोई नहीं आया मैदान में, तो अली मैदान में गए थे और जब अली मैदान में जा रहे थे तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कुल्ले कुफ्र के मुकाबले में कुल्ले ईमान जा रहा है। और जब अली अम्र इब्ने अब्दवत का सर काट कर वापस पलट रहे थे तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया था ज़रबत अली यौम अल-खंदक अफ़ज़ल मिन इबादती सक़लैन, अली की आज के दिन की ज़रबत रोज़े खंदक की ज़रबत सक़लैन की इबादत से अफजल है। समझ में आया क्यों नहीं हुज़ैफ़ा यमानी का जिक्र होता? मैंने इल्लत बता दी आपको, सबब बता दिया, इसलिए कि हुज़ैफ़ा यमानी का क्या बताएंगे, जहां से गोफ जो फजीलत बयान करेंगे अली निकलेंगे पीछे, अली का जिक्र के बगैर हुज़ैफ़ा यमानी का जिक्र ही नहीं हो सकता। तो हुज़ैफ़ा यमानी उन चाहने वालों में थे, आखिर वक्त तक विलायत का मुदाफे बन कर रहा, मदाइन में भी मुदाफे बन कर रहा, और वो आखिरी वक्त में जाहिर है कि
हुजूर के मौला के ज़ाहरी इमारत के चंद ही दिन के बाद इंतकाल, उन्हें था भी एहसास भी था इस बात का कि मैं मर जाऊँ, अपने बेटों का तुम चले जाना, अली की खिदमत में चले जाना, अली के दामन से जुदा हूँ। मदाइन वालों को वसीयत कर रहे हैं आखिरी वक्त में कि तुमको याद रखना, इससे बेहतर अमीर कायनात में नहीं हो सकता, इससे बेहतर मौला नहीं हो सकता, अली के दामन से वाबस्ता रहना। जब तक अली के दामन से वाबस्ता रहोगे हिदायत तुम्हारे साथ रहेगी, जहां तुमने अली को छोड़ा गुमराही तबाही तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी, आज तक बनी हुई है। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। आइए, ये थे जनाब हुज़ैफ़ा यमानी, सहाबी रसूल भी और सहाबी अमीर कायनात भी, दोनों के सहाबी। अब आइए हुजर इब्ने अदी, हुजर इब्ने अदी बनी कंदा के हैं, हुजर इब्ने अदी अलकंदी भी कहा जाता है, बनी कंदा के हैं, कबीला है बनी कंदा। अपने भाई के साथ आए, हानी इब्ने अदी के साथ इस्लाम कबूल कर लिया, अहले कूफा थे, वहां से आए इस्लाम कबूल कर लिया, हुजूर के जमाने में सहाबी। इनकी इबादत और जोहद का यह आलम था कि उम्मुल मोमिनीन ने मजम्मत की जब इनको कत्ल किया गया, तारीख में मौजूद है कि तूने हुजर जैसे आबिद शब जिंदादार को भी नहीं देखा, उसको कत्ल करने का हुक्म दिया, वो सहाबी रसूल, वो रसूल का दोस्त, जिसे रसूल दोस्त रखता था, तूने उस हुजर के साथ ये कर दिया। यानी ये ऐसा कत्ल था कि जिसपे दूसरे भी चीख पड़े थे, और पूरे आलम इस्लाम में आज तक ये सवाल है, जब सवाल आता है तो हुजर इब्ने अदी के कत्ल को जरूर रखा जाता है कि भाई ये भी तो बता दो जरा, सहाबी को बुरा कहना एक तरफ, सहाबी को कत्ल करना कितना बड़ा जुर्म होगा ये भी तो बता दो, इस पर कोई बात नहीं करता। क्यों? अपने लोगों को कुछ बताया नहीं, उनको कुछ मालूम ही नहीं बताएंगे क्या? उनको यही नहीं पता हुजर इब्ने अदी कौन है, तो उनको मालूम क्या? बस जो ऊपर से पढ़ा दिया, जो ऊपर से सुना दिया, बयान दे दिया, दे दिया। हुजर इब्ने अदी सहाबी रसूल, जिसके कत्ल पे जनाब उम्मुल मोमिनीन ने भी मजम्मत की, एहतजाज किया कि तूने क्या किया, ये कैसे शख्स को मारा जिसको अल्लाह का रसूल दोस्त रखता था, जो आबिद शब जिंदादार था, जिसकी इबादत और जोहद मशहूर था। हुजर इब्ने अदी कसूर क्या था? पहले दिन से अली के साथ। और सुन लीजिए, फतेह ईरान, फतेह ईरान, फतेह ईरान बड़े ढोल पीटे जाते हैं, तो सुनो ना, फतेह करने वालों में थे कौन? सालारों के नाम भी तो बताओ ना कि सालार कौन कौन थे। हमदान, रे, नेहावंद, इस्पेजहान, ये जितना इलाका आधे से ज्यादा ईरान माजंतरान तक फतह करने वाला कौन था? हुज़ैफ़ा यमानी। कौन? हुज़ैफ़ा यमानी। और नेहावंद तो ऐसे फतह किया था कि उनको समझा दिया था कि देखो हम कत्लो गारत गरी करने नहीं आए, अगर जजिया दे दोगे तो तुम्हारा मजहब भी तुमसे नहीं छीनेंगे, मुसलमान हो जाओगे तो जजिया भी नहीं देना पड़ेगा। यानी जहां जाते थे पहले अमन का पैगाम देते कि भाई लड़ना जरूरी नहीं है, हम आ गए, अब आ गए, तुमने खयानत की, तुमने अहदो पैमान तोड़ा, हम आ गए, लेकिन अब भी तुम्हें मौके दे रहे हैं, दो इन दो में से कोई एक अपना लो। तो अक्सर जगहों पे क्या हुआ, ये जो, और फिर उसमें हजर इब्ने अदी शाम की फतह में, यह अभी बताता हूं, हजर इब्ने अदी भी शामिल थे, बनी हजरा जहां आपको कत्ल किया गया, अभी बताते हैं आपको। इन फतुहात में आगे आगे कौन? वो सब अली के गुलाम, सब अली के गुलाम, ये तमाम के तमाम ईरान फतह करने वाला कौन? हुज़ैफ़ा यमानी। पढ़ लो तारीख जाके, आप ही लोगों ने लिखा है, फला लश्कर का सरदार हुज़ैफ़ा यमानी, फला लश्कर का सरदार हुज़ैफ़ा यमानी, और फला लश्कर के सरदार थे हुजर इब्ने अदी, हुजर इब्ने अदी। और भी बहुत सारे नाम है, अपने अपने जगह पे सब आते रहेंगे कि कौन कौन सरदारों ने हिस्सा लिया। इसलिए वहां के लोगों के दिलों में अहले बैत की मोहब्बत घर कर गई, क्योंकि गर्दनों पर कब्जा नहीं किया था इन्हीं, गर्दनों पे कब्जा हुआ था स्पेन में। कहां हुआ था? हिस्पानिया, स्पेन में। लिहाजा 800 साल की हुकूमत भी उनके दिलों को फतह नहीं कर सकी, 800 साल की हुकूमत भी उनके दिलों को फतह नहीं कर सकी। जैसी हुकूमत खत्म, फिनिश, फारिग हो गए सब, वहां से फारिग कर दिया गया स्पेन से इनको। लेकिन यहां दिलों को फतह किया गया था, जहां दिल फतह हुए थे वहां आज भी वही हुकूमत कर रहे हैं, अहले बैत उनके दिलों पे हुकूमत कर रहे हैं। अच्छे बुरे हर कौम में भाई, अच्छे बुरे हर जगह हैं, मोहल्ले मोहल्ले में होंगे, घर घर में होंगे, लेकिन बतौर कुल्ली एक जगह तो ऐसी है ना जहां 24 घंटे में कोई एक मिनट भी ऐसा नहीं गुजरता जब कहीं ना कहीं मोहम्मद आले मोहम्मद पे दुरूद ना भेजा जा रहा। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर।
समझ में आ गई बात, आसान हो गया ना मतलब। हुजर इब्ने अदी शाम फतह करने वालों, महाराज अजरा का इलाका इन्हीं ने फतह किया, दमिश्क के बाहर, अभी जाते हैं लोग अदरा कहते हैं उसको, अब दाल से लिख दिया गया हुआ है, बनी अदरा की बस्ती, असल में इसका नाम क्या है, मरज अजरा, मरज कहते हैं वो चरागाह जहाँ जानवर वानवर को नहीं छोड़ दिया जाता, खाते पीते हैं, भेड़ बकरी गाय ऊंट जो भी है उनके घोड़े, उनके चरागाह बनाई जाती थी, चरागाह में जानवरों को छोड़ देते थे जाओ, हमारे यहाँ भी है ज़ाहिर रूरल एरियाज में जितने ज़रिए इलाके में ऐसा होता है, उसे अरबी में कहते हैं मरज। तो मरज अजरा ये चरागाहें थी, जानवरों की चरागाहें, इस मरज अजरा को फतह करने वाले थे खुद हुजर इब्ने अदी, और खुद बयान करते हैं कि कहीं मेरे साथ ऐसे नहीं हुआ, जब मैं मरज अजरा को फतह किया तो पहली बार ऐसा हुआ कि यहां के वहशी कुत्ते मुझ पर भौंके, मुझ पर हमला किया, यहां के वहशी कुत्तों ने मुझ पर हमला किया और वे भौंकते रहे, मेरा मुकाबला हुआ इन कुत्तों ने, भौंका था। और ये मरज अजरा कौन सी जगह है जहां के लिए मौला ने इनको खबर दी थी कि हुजूर इस वक्त क्या हाल होगा तुम्हारा जब मेरी मोहब्बत में तुम पर दबाव डाला जाएगा कि तुम मुझसे बरात का ऐलान करो। और ये कब बात की है मौला ने, सुनिए, जब मौला के जरबत लग चुकी थी, जख्मी हालत में थे, खास खास सहाबियों को बुलवाते थे, जैसे अजबक इब्ने नबाता को बुलवाया था जिनका जिक्र बाद में करेंगे, हुजूर इब्ने अदी को बुलाया, बैठ गए मौला के पैरों के पास, मौला ने देखा, देखने के रो रहे हैं, कहा कि हुजूर बताओ क्या करोगे उस वक्त जब तुमसे मतालबा किया जाएगा कि मुझसे यानी अली से बरात का ऐलान करो। तो रोने लगे हुजूर इब्ने अदी, रोते रोते कहते वल्लाह है लो कुतए तो भी सैफ इरबन इरबन वज्रुम लियन्नार वल्कै तो फीहा, खुदा की कसम है अमीरुल मोमिनीन, अगर तलवार से मेरे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए, वलो कुत्ते तो भी सैफ इरबन इरबन, तलवार से मेरे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए, वज्रुम लियन्नार और मेरे लिए आग को रोशन किया जाए, वल्कै तो फीहा और मुझे उस आग में डाल दिया जाए, आ सर तो मिन कल बरा, तो उस वक्त भी ये कामयाब नहीं हो सकेंगे, इनकी कोशिश पूरी नहीं होगी कि मैं आपसे बरात का ऐलान कर दूं, उस वक्त भी मेरे लबों पे आपकी मधा होगी, मैं आपकी मधा करूंगा। और ये कहते जा रहे रोते जा रहे हैं, इमाम की आंखों में भी आंसू हो गए, हुजर अल्लाह तुमको बेहतरीन जजा देगा, अहले बैत की तरफ से भी तुम्हें बेहतरीन जजा, ये खबरें सब जानते हैं। वही हुआ सारी जंगों में ज़ाहिर अली के साथ, हर जंग में अली के साथ, हर जंग में अली के साथ जंगें खत्म हुई। मौला की शहादत की शब सुनिए क्या हुआ था, ये भी पहले जाते थे ना आबिद शब जिंदादार, अभी तो तारुफ कराया मैंने, तो इन्हीं ने देखा कि रात को कुछ आना जाना ज्यादा हो रहा है, ये इब्ने मुलजिम मलून ये और वो दूसरा अशस इब्ने कैस शबस इब्ने रवी मजालिद इब्ने वरदान, ये जितने भी कत्ल साजिश में शरीक थे, एक आ रहा है दूसरा जा रहा है, तो कहा मेरे छठी हिस्स जो थी और मेरे कान खड़े हुए, छठी हिस्स बेदार भी, क्यों कुछ गड़बड़ है। तो मैंने खिताब करके कहा एक को शबस ये अशस बिन कैस को कि मलून कहीं मौला पे हमले का इरादा विरादा तो नहीं है तुम्हारा, लेकिन मेरी बात का दिए बगैर जवाब दिए बगैर चले गए, लेकिन मैं बेचैन था, मैं मस्जिद से निकला मौला के घर की तरफ ताकि जाके मौला को बताऊं कैसे से मसला मैं देख रहा हूं, मुझे खतरा लग रहा है, लेकिन मशीयत ही ना होना था। उसी रात आप पढ़ लीजिएगा तारीखों में, मौला ने अपने घर अपने आने का रास्ता बदल दिया, मस्जिद आने का जो रास्ता था वो बदल दिया, अब ये मशीयत थी जाहिर है कि दूसरे रास्ते से, ये घर पहुंचे वहां से मालूम हुआ कि मौला जा चुके हैं, जब ये वापस पहुंचे मस्जिद में तो आवाज गूंज रही थी अला कद कुतिला अमीरुल मोमिनीन, ये तारीख, ये ऐसा यार वफादार, अब वो दोस्त वफादार के लिए, वो फारसी में क्योंकि लफ्ज वो इस्तेमाल होता है जो हमारे यहाँ उर्दू में अच्छा नहीं समझा जाता, इसलिए मैंने उसको वापस ले लिया, बस आशिक अली कह लीजिए, दोस्त अली कह लीजिए, ठीक है ना। तो बहरहाल क्योंकि फारसी में वो लफ्ज़ ज़्यादा यूज़ होता है, इस्तेमाल होता है, वो कभी कभी ज़बान से निकल जाता है, तो लोगों ने क्या टोक दिया था मुझे, मैंने कहा भाई आपने बिल्कुल सही टोका, क्योंकि ज़ाहिर उर्दू में उसका मफहूम अच्छा नहीं होता। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, बस काफ़ी।
हुसैन। अब जो आज की मजलिस में आए ना, वो बड़े हैरान हो रहे होंगे, भैया ये मजलिस हो रही है, लेक्चर हो रहा है, क्या हो रहा है? तो हम तो ऐसे ही पढ़ते हैं भाई, जो पहली बार आया वो सोच रहा होगा मैं आज कहाँ फंस गया, आके किस जगह लाके मुझे बिठा दिया गया। भाई मैं ऐसे ही पढ़ता हूँ, मेरे सुनने वाले भी मेरी जैसे ही हैं सारे। सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। आप हो जुड़े अपने आदि पर सख्ती आ गई, इनकी इमलाक जब्त कर ली गई, इनका वजीफा बंद कर दिया गया। कूफे में जो वाली बनकर आया उसने सितम ढाने शुरू कर दिए और शर्त रख दी गई कि माज़ल्ला सुना, अली पर लान तान करने की शर्त रखी गई, जो करेगा उसको वजीफा मिलेगा। हम पर इल्जाम लगाने से पहले तारीख को पढ़ो कि शुरू किसने किया था। जाओ पढ़ो अली पर तबर्रे की तारीख, अली पर तबर्रा हुआ था। बड़ी आग लगती है तुम्हें, तो जो अली पर तबर्रा भेजे उनकी सजा क्या है, उनको क्या किया जाए? वहां मामला गोल, उधर मामला, तुम्हारे बड़े कामयाब नहीं हो सके, तुम क्या कामयाब हो गए? ये मशीयत के काम है। किसके काम है? ये हमारा काम नहीं है भाई, हमारा काम नहीं है, हमने कुछ भी नहीं किया, यकीन जानो। ये तो 90 साल जो अली पर तुमने तबर्रा किया है ना, उसकी सजा भुगतो अब कयामत तक, उसकी सजा भुगतो कयामत तक भुगतो। जाओ पढ़ो अपनी तारीख, पढ़ो पढ़ो। शर्त रखी जाती थी कि जब तक अली पर तबर्रा नहीं हो उसको वजीफा ना देना, और ढूंढ ढूंढ के मारा जाता था, कत्ल किया जाता था कि देखो कोई अली से मोहब्बत करने वाला ना मिले। ऑर्डर थे, ऑर्डर थे, चुन चुन के। जब तो लोगों ने नाम रखने छोड़े थे ना कोई अली नाम रखता था, ना कोई हसन, ना कोई हुसैन, ना बेटी का नाम फातिमा रखते थे। क्यों? जानते थे क्या मुसीबत आएगी, किस तरह से मारा जाएगा। वो ज्यादा सख्त जमाना था ना, जब नाम भी नहीं रख सकते थे। अब तो इनमें से अपनों के नाम भी कुछ होते हैं, अपने अम्मा अब्बा को बुरा भला कहते हैं, नाम क्यों रख के चले गए थे हमारा, हसन हुसैन फंस गए, है ना, ऐसा होता है। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। है इनमें से अक्सर कि अब्बा अम्मा ने नाम रख दिए थे अली, अच्छे रहे होंगे बेचारे, किसी का नाम अली रख दिया था, किसी का नाम हसन, किसी का, आज तक पछता रही है क्या हो गया। अब नाम बदल भी नहीं सकते, शनाख्ती कार्ड में, पासपोर्ट में, सब में वही लिखा हुआ है, और दुनिया भी जानती है कि इसका असली नाम क्या है। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। चलिए, लेकिन है दिलेर, है जरी, है दिलेर हुजूर इब्ने अदी, खड़े हो जाते थे मस्जिद कूफा में, जैसी माज़ल्ला अली को बुरा भला कहना शुरू करता था वाली, ये खड़े हो जाते थे, बंद कर अपनी बकवास, किस शख्सियत के बारे में बात कर रहा है, किसके बारे में बात कर रहा है। वो हंगामा हो जाता था। अब वो कहता था मैं क्या करूं, ये साहबी है, रसूल भी है, बूढ़ा भी है, इसका क्या करूं, इसको क्या, मुश्किल में था। लोग कहते थे कत्ल कर दो, वो कहता था भाई ये मुसीबत मैं नहीं लूंगा अपने सर, मेरा आखिरी वक्त है, मैं जाने वाला हूं दुनिया से, ये हुजूर का कत्ल अपने सर पे नहीं लेके जाऊंगा, ये बड़ी मुसीबत हो जाएगी मुझे। आखिर वो मर गया पहले वाला, तो फिर किसको मुसल्लत किया गया? ज़ियाद इब्ने उबई, ज़ियाद उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद का, उबैदुल्लाह का बाप, उबैदुल्लाह का बाप। तो अब सोचें जो उबैदुल्लाह का बाप होगा वो कैसा होगा, है ना, बाप तो फिर बाप होता है, यही मुहावरा आजकल चल रहा है। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। तो उबैदुल्लाह इब्ने, जब ज़ियाद इब्ने उबई आया तो ये तो उससे भी सख्त, और इसको टास्क देकर भेजा गया था हुजर इब्ने अदी का खातिमा करना। ऐसे नहीं, ऐसे लोग खड़े हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, अब समझिएगा मेरी बात को, यह आपकी समझ और शऊर पे छोड़ रहा हूं बातें, तारीख बयान कर रहा हूं आपके सामने, समझिए की कोशिश कीजिएगा। टास्क देके भेजा गया, ये काम करना है, लेकिन ऐसे करना है कि पब्लिक खड़ी ना हो, पब्लिक, ऐसा नक्शा तैयार करो। तो आया, उसने अली के मुखालिफिन को ढूंढना शुरू किया, मुखालिफिन तो है ना वहां, कह दिया था शिया शिया शियों ने एक आओ ना सुनो तुम्हें बताएं क्या हुआ। तारीख कहती है उसने 70 ऐसे अफराद जो अली की दुश्मनी में ताक थे, बनी उमैया के हामी थे ना, वहां थे तो जब तो हुकूमत की कूफे पे, उनको तलाश किया, बड़े बड़े दुश्मनों को, दुश्मनाने अली को, उनको नक्शा समझाया
नक्शा यानी साजिश, समझाए कि ये साजिश है और तुम सबको गवाही देनी, हाँ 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 ये तो हुआ था, हाँ ये तो हुआ था। समझ में आ रही है ना बात? गवाह तलाश करना कौन सी बड़ी बात, दो थप्पड़ मारो बिठाओ, देखो जो कहोगे बोलना होगा, नहीं बोलेगा, बोलेगा क्या करे, मजबूर है, इंसान है बेचारा। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। बोलेगा हिज मास्टर्स वॉइस, बोलेगा अपने मास्टर की आंखें की जबान बोलना शुरू कर देगा। 70 लोगों को पकड़ लिया और उसमें कौन, मोहम्मद इब्ने अशस, वो मुनाफिक अशस बिन कैस का बेटा जो करबला में भी शरीक हुआ इमाम हुसैन के खिलाफ, इसको पकड़ा क्योंकि मुनाफिक थे ना, इनका पता नहीं चलता था, कभी इधर कभी उधर कभी उधर, देख तुझे मार दूंगा अगर हुजूर हाथ नहीं है। हुजूर छुप गए थे ना, मालूम हो गया था, छापे पड़ रहे थे जगह जगह, वो छुप गए, कहा नहीं मिला तुझे मार दूंगा, कत्ल कर दूंगा, पता लगा कहाँ है। तो उसने 3 दिन की मोहलत मांगी, 3 दिन की मोहलत दे दे मुझे, मैं करता हूँ काम। उसने फिर कुछ लोगों को अपने साथ मिलाया और मिलाने के बाद मालूम कर लिया और राजी किया हुजूर को कि देख भाई अमान मैं ले लूंगा, मेरी भी जान बचा अपनी भी जान बचा। कहा ठीक है, पहले तू अमान लेकर आ। फिर ये मिला ज़ियाद से और ज़ियाद से मिलकर कहता भाई मैं पेश तो कर दूंगा लेकिन तू पहले अमान दे, ठीक है बाद में भेज देना, शाम भेज देना, वो जो चाहे करें, तू अमान का वादा कर तो मैं पेश कर दूंगा, वो आ जाएगा। उसने कहा ठीक है मैं अमान देता हूँ, जान की अमान है भेज कर दो। वो इन लोगों के मुआहदे वायदे कुछ थोड़ी होते हैं, जानते ना आप इन लोगों को, कैसे मुआहदे, कहते हैं जी वो तो कोई कुरान लिखा हुआ थोड़ी आया है ना, मुआहदों को क्या कहते हैं ये, कुरान थोड़ी है मुआहदा हमारा, हदीस थोड़ी है, तो उल्लू क्यों बनाते हो लोगों को, जब तुम्हारे वादे कुरान नहीं, तुम्हारे वादे हदीस नहीं, तो भीख मांगने क्यों चले जाते हो, घर घर वोट दे दो वोट दे दो वोट दे दो। उस वक्त क्यों नहीं कहते कि हमारी बात कुरान हदीस नहीं, हम कज़्ज़ाब इब्ने कज़्ज़ाब हैं, हम झूठे, हमारे बाप दादा झूठे, क्यों नहीं बताते हो, और जो हमारे बाद औलाद आ रही है वो भी झूठी। ये जुमला नहीं कहूंगा तो मजा कैसे आएगा। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, ठीक है ना, समझ में आ गई बात। ये होता है, ये है तारीख, इसलिए पढ़ता हूं ताकि आईना सामने आता रहे, हमें अपने चेहरे नजर आते रहें और बाज़ औक़ात अपने ही चेहरों से नफरत होने लगे। यह है हमारी हकीकत दुनिया के सामने, यह है हमारी असलियत दुनिया के सामने, यह है हमारी औकात दुनिया के सामने। मुआहिदा, हाँ हाँ, अमान है अमान है अमान है, ले आओ, एक बार ले तो आओ, फिर देखेंगे कैसी अमान और कहां की अमान। अमान दे दी, पेश कर दिया गया हुजूर को। अब जब हुए तो फिर वो जान के तैश दिला रहा, गुस्सा दिला रहा। अब जब वो मौलाए आरिफान को कुछ कहे तो हुजूर कहां बाज आए, हुजूर उसको उसके बाप दादा की सुनाने लगे। हुजूर आगे बढ़ के, तो फिर जब बात आगे बढ़ गई, मोहम्मद इब्ने अशस ने हाथ जोड़े हुजूर के, भाई तू ही खामोश हो जा, अल्लाह के वास्ते मेरी भी जान का दुश्मन होना तेरे लिए अमान लिए। तो हुजूर ने एक रास्ता रखा, हुजूर इब्ने अदी ने कहा ऐसा कर, तेरे बस की बात नहीं, मुझे शाम भेज दे, मैं वहां जाके अपना अकीदा बयान करना चाहता हूँ, वो जो चाहे मेरे साथ सुलूक करे। वो भी जान छुड़ाना चाह रहा था कि ले जाओ भाई इसको यहां से। तो इनको इनके 7 साथियों समेत, इनको 7 और ये मिला के कितने हुए, 8। अच्छा जरा सा कागज का सहारा लेने दीजिएगा क्योंकि मैं सही नाम आपके सामने लेना चाहता हूं और आप जानते कितने मुश्किल है, वो मेरी जवानी गई, मैं 150-150 नाम याद कर लेता था, अब जरा मुश्किल होता है, डरता हूं कहीं किसी की वल्दियत वगैरह इधर उधर हो जाए तो मसला है ना, गलत हो जाएगा और रिकॉर्ड हो रही है बातें, पता है आपको। तो मैं चाहता हूं कि उस जगह मैं सहारा लूंगा जहां मैं नाम लूंगा ताकि नाम बिल्कुल सही, थोड़ी थोड़ी देर नहीं बल्कि हमेशा ही समझिए, मैं तो जाहिल आदमी हूँ, तालिब इल्म, कोई मसला नहीं, आप मुझे कुछ भी समझ लीजिए, लेकिन मैं चाहता हूँ बच्चों तक नाम बिल्कुल सब शहीदों के सही पहुंचे। 8 आदमी, इन 8 आदमियों को कैद करके भेजा गया शाम। दमिश्क से पहले ये बनी अजरा, जिसका मैंने मरज अजरा की बस्ती थी, यहां इनको रोका गया, वहां से हुक्मा किया अब इनको यहीं रोको। 6 और इनमें शामिल किए गए कैदी, ये 14 आदमी, क्या किया जाए। अब वहाँ फैसला ये हो रहा है कि भाई इनको कत्ल करो, बज़ाहिर शाम में ऐलान हो गया, नहीं नहीं भाई साहब ये रसूल हैं, बुजुर्ग हैं, कोई रास्ता निकालो। ज़ियाद को मालूम हुआ कि कुछ नरमी हो रही है,
ज़ियाद ने फिर खत लिखा कि अमीर ऐसा ना कर, ऐसा ना कर, मुसीबत हो जाएगी। अच्छा हाँ, वहां तो भूल गया कि गिरफ्तार करने के बाद इल्जाम क्या लगाया। इल्जाम लगाया माज़ अल्लाह हुजूर पर कि ये फला फला को बुरा भला कहते हैं, वही तारीखी इल्जाम, समझ गए ना, समझ गए, ये तारीख में दर्ज है तारीखी इल्जाम कि ये फला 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 को बुजुर्ग कहते हैं, बुरा भला कहते हैं, लानतान करते हैं, तेरे खिलाफ लोगों को भड़का रहे हैं। गवाह 70 गवाह, कितने गवाह, हाय हाय, समझ गए। वहां से सीखा है लोगों ने गवाह कैसे बनाए जाते हैं, समझ में आ गई बात। 70 गवाह भाई, एक नहीं 70 गवाह, सबके दस्तखत, बड़े बड़े सब आगे बढ़ बढ़ के दस्तखत करते, आगे बढ़ बढ़ के दस्तखत। पहला नाम मेरा, खुला कहता था पहला नाम मेरा लिखो, अली की दुश्मनी में पहला नाम मेरा लिखो, खुश, पैसे भी मिल रहे हैं ना, पैसे भी आज भी मिल रहे हैं अली की दुश्मनी के पैसे, माल आ रहा है ना, माल आ रहा है, माल आ रहा है, आने दो, माल आ रहा है, आने दो। तो जनाब अशरफियां मिल रही हैं, सोना चांदी मिल रहा है, थैलियां मिल रही हैं, सब ने गवाही दे। अब इसने पूरा गवाही नामा बना के भेजा, ये भाई देख गवाह इतने मौजिज लोग है ना, जो इनके हक में गवाही दे वो तो हो जाता है मौजिज, ऐसे ही है ना, हाँ ऐसे ही है। इसे मैंने कहा आपसे ज्यादा कोई नहीं समझ सकता, आप समझेंगे अच्छी तरह। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। गवाही दो मौजिज हो घर जाओ, गवाही दो मौजिज बनो घर जाओ, गवाही दो मौजिज बनो घर जाओ। भूल जाते हैं ऐसे मौजिज के कयामत तक के लिए लानती बन गए। ये चंद रोज गुजर जाएंगे भाई, चंद साल की जिंदगी गुजर जाती है तो तारीख फैसला करती है कि कौन लानती था और कौन दुरूद का हकदार था। यह है हुजर इब्न अदी, यह है हुजर इब्न अदी जिनके खिलाफ गवाहियां तैयार की गई। उसे मालूम है कि अमीर शाम जरा सुस्ती दिखा रहे तो खत लिखा, अमीर ऐसा ना कर मुसीबत हो जाएगी। अमीर ने फिर दूसरा पैगाम भेजा, इत्मीनान रख, सब्र कर, ऐसे सबके सामने इस तरह से खुल्लम खुल्ला कैसे कह दूंगा, मुझे भी जैसे तूने तैयार किया मुझे भी कुछ साजिश, कुछ नक्शा तो बनाने दे। नक्शा बनाया गया और फिर जल्लादों को भेजा गया, मुकदमा चला, यानी वो ये मुकदमे से मुराद वो अपना जो कुछ भी होता है, जैसे माशाल्लाह आप तो जानते हैं मुकदमे कैसे चलते हैं, पता है ना आपको, हाँ माशाल्लाह पाकिस्तानी तो हर एक जानता है मुकदमा के जिसका चलाना हो कैसे चलाया जाता है ना, जिसका नहीं चलाना जाए चलाना चाहते हो वो कैसे नहीं चलाना है ना, है ना, ये नहीं है वो नहीं है, छुट्टी है, बीमार है, फलाएं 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 फलाएं, जिसका चलाना है चल भाई 1 बजे आ जा, दिन को 12 बजे आ जा, रात को 1 बजे आ जा, 2 बजे आ जा, 5 बजे सुबह आ जा, 6 बजे सुबह कोर्ट लगेगी और जेल से कातिल को जहाज में बिठा के अमरीका अदालत, अदालत, माशाल्लाह माशाल्लाह, कहां ऐसा इंसाफ मिलेगा पाकिस्तानियों सिवाय तुम्हारे मुल्क के, माशाल्लाह। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। मैं नहीं भूलता, मैं नहीं भूलता रेमन डेविस को, मैं नहीं भूला, आप भूल गए होंगे। आप ही के शहर में केस हुआ था ना, छोड़े कैसे, धोखे से पकड़ लिया था, उन्हें क्या पता था अंग्रेज का बच्चा ही है, अंग्रेज को पकड़ना कितना बड़ा जुर्म, ओहो कमाल कर दिया, 2 बंदे सड़क पे मारे, 200 मारे, तुम कौन होते हो पकड़ने वाले, वो भी अंग्रेज के बच्चे को, कमाल है, फिर तुम्हें अंग्रेजी कौन सिखाएगा, फिर तुम मुंह टेढ़ा कर करके बातें कैसे करोगे अंग्रेजी में अगर तुमने अंग्रेजों को पकड़ लिया तो। मगर किया क्या जाए, क्योंकि दिन के उजाले में पकड़ा गया था, क्या किया जाता, क्या किया जाता, लिहाजा उसके लिए भी फिर नक्शा तैयार हुआ, भाई कुछ करो ऐसे टाइम पे जब दुनिया बेखबर हो, लोग सो रहे हो मीठी नींद, अदालत लगाओ जेल में और जहाज तैयार खड़ा रखो, ऐसा ना हो पब्लिक सड़क पे निकल आए पकड़ ले गाड़ी को, बस सुबह 5 बजे उसको आजाद करो, 6 बजे फ्लाइट गई, ये हमारी औकात है, हमने खुद अपनी औकात दुनिया को बता दी कि ये हमारी औकात है। सलावात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। चलिए समेटते बयान को, समेटते बयान को,
छह आदमियों को रिहा कर दिया गया जिनका मामूली जुर्म था, इनको तो छोड़ दो, ताकि ये भी तो होना भी कुछ को छोड़ा भी है, सबको मारा थोड़ी है भाई हमने, देखो कितनों को तो छोड़ दिया, या तो छोड़ दो इनको, ये फालतू है कोई काम। आठ आदमी रहे, जल्लादों को भेजा गया। अब मैं वो नाम आठ अफराद के क्योंकि मुझे लेने, इसलिए आपसे इजाजत चाहता हूँ, एक सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। अब ये आठ आदमी, इनके सामने वो जब जल्लादों को स्पेशल जल्लाद भेजे गए, हुजर इब्ने अदी समेत, ये देखिए आठ आदमी कौन है, नाम आपके साथ, हुजर इब्ने अदी एक तो हो गए, खुद हुजर इब्ने अदी, शरीक इब्ने शद्दाद हजरमी। अच्छा नाम क्यों ले रहा हूं, ये सब अली की मोहब्बत में मर्दाना वार कत्ल किए गए ना तलवारों के, यानी इनके पास ऑप्शन था, तोरिया कर सकते थे, तकैया कर सकते थे ना, कह देते ना जान बचाना लाजिम था, तकैया कर जाते, नहीं किया, तलवार के सामने भी तकैया नहीं किया, इसलिए इनके नाम लेना जरूरी, मैं होके आया हूं ना यहां। अजीब है, अजीब है, ये रोजा भी अजीब है, सबकी कब्रें अली के इन आशिकों की सबकी कब्रें एक साथ हैं, एक ही जगह पे सबका सब मदफन है। दूसरे यानी शरीक इब्ने शद्दाद हजरमी, सैफी बिन सबील शैबानी, और उसके बाद हैं कुबैसा बिन जबिया अबसी, और हैं जनाब मुहरिज बिन शहाब सादी, और कद्दाम बिन हयान अंजी, अब्दुलरहमान बिन हसान अंजी। इनको कैसे मारा गया आखिरी वाले को ये बाद में बताएंगे। ये वो हैं अफराद के जो जनाब हुजर इब्ने अदी के साथ जिनको फांसी की सजा हुई, और आके बस एक ही सवाल करते, कहते अली से बरात का ऐलान कर दो तुम्हारी जान बख्शी, और इनमें से कोई एक भी तैयार नहीं होता था। एक एक करके कत्ल किया जाना शुरू किया। इनमें दो शख्स जो थे, करीम इब्ने आफीफ या आफीफ इब्ने करीम, पूरा नाम मुझे उनका एक आठवां नाम रह गया, दो जगह अलग अलग नाम लिखा हुआ है, तो वो और ये जनाब आखिरी अब्दुलरहमान बिन हसान अंजी, इन दोनों ने कहा अच्छा ठीक है, पांच कत्ल हो गए हुजर इब्ने अदी और ये दो बचे, इनका नंबर आया, उनका अच्छा ठीक है ऐसा करो हमें इतनी मोहलत दो वहां पहुंचा दो शाम, फिर वो जो फैसला करे उसके सामने हम अपने अकीदे का ऐलान कर देंगे। आपस में उन्होंने मशवरा किया कि चलो अगर ये दो राजी होते हैं तो उनको रोको। हुजर इब्ने अदी को कहा कि भाई फैसला करो, उन्होंने कहा फैसला हुआ है जो तुम्हारी मर्जी करो, लेकिन बस इतनी इजाजत दो मैं दो रकात नमाज पढ़ू, दो रकात जल्दी जल्दी वजू किया और जल्दी से दो रकात नमाज पढ़ दी। और फिर कहते हैं कातिल से कहते हैं गवाह रहना मैंने जिंदगी में कभी इतनी जल्दी नमाज नहीं पढ़ी, मैं बड़े सुकून से पढ़ता हूं, लेकिन जो दो रकात मैंने तेजी से पढ़ी है इसलिए पढ़ी कि कहीं तू ये ना समझे कि मैं अपनी सांसें बढ़ाना चाह रहा हूं, मैं अपनी जिंदगी थोड़ी सी तवील करने। मार दिए गए, शहीद हो गए। आज उनके रोजे हैं, वहां हमला किया था ना दाइश ने, कुछ देर के लिए कब्जा हुआ था, फिर रुकैया से जाबाज पहुंचे, जैनबिया से जाबाज पहुंचे, और पहुंचने के बाद और जगहों से जाबाज पहुंचे, वहां एक महीने में, जब उस वक्त गया हूं जब लड़ाई खत्म हुई थी, एक महीने लड़ाई हुई, एक महीने बाद वापस लिया। यकीन जानिए अपनी आंखों देखी बात बता रहा हूं, सुनी सुनाई नहीं, एक ईंट वहां सलामत नहीं थी। अच्छा भला शहर है, तकरीबन कोई 80,000 से 1,00,000 की आबादी का, आबादी नहीं थी कोई, कुछ क्योंकि जा चुके थे जंग, खाली घर सलामत ही नहीं था कोई, ना खिड़की ना दरवाजा ना दीवारें ना छत, यानी है मगर हर जगह पे गोलियां और गोले लगे हुए। जब हम वहां पहुंचे ये हाल, रोजे के सामने, रोजे को भी नहीं तबाह किया था, रोजे की तामीर हो गई थी, कब्र वगैरह बना दी गई थी माशाल्लाह, तो एक सामने एक छोटी सी दुकान पे एक अरब बैठा हुआ था शामी, दुकान क्या मतलब पानी और ये क्या कहते हैं बच्चों के होते हैं ना पुफक वगैरह होते हैं, चिप्स विप्स ये सब लेके बैठा था, पानी वानी। खैर मैंने वहां जो मेरे साथ थे मैंने कहा देखो भाई हर आदमी इससे जरूर खरीदना चाहे तुम्हारे पास पानी है या नहीं है, इससे जरूर गए, सबने उससे खरीदारी शुरू कर दी। खैर तो छोटे छोटे बच्चे इधर उधर से कोई 8-10 निकल के आ गए, बनी अजरा के बच्चे, मालूम हुआ कि कुछ घर हैं आबाद इधर उधर, वो बेचारे कहीं जा नहीं सकते, कोई ठिकाना नहीं है, वो यही रह रहे अपने टूटे फूटे घरों में, तो उनके छोटे छोटे बच्चे आ गए। यकीन माने जब वो हमारे साथ आके खड़े हुए उन सब ने फतह का निशान बनाया, छोटे बच्चे 6 साल 8 साल 10 साल, शायद उनमें सबसे बड़ा कोई हो तो 12-13 साल का होगा, हमारे साथ खड़े हो गए, तस्वीरें खिंचवाने लगे, फौरन विक्ट्री का निशान, और बताते थे लोगों को कि हमने मारा है, हम हारे नहीं है, हमने भगाया है, हमने शिकस्त दी है,
समझ में आया? क्यों? वो जिसने अली का रोजा है तो उसके पास जो रहता होगा अली का शहदाई ही तो रहता होगा। एक घर नहीं बचा मगर शिकस्त दी, शिकस्त दी, शिकस्त देकर भगाया। सलावात भेजी मोहम्मद आले मोहम्मद पर। आखिरी फर्द अब्दुर्रहमान इब्ने हस्सान अंजी, इनके साथ क्या किया गया? जब ये दो आदमी वहां पहुंचे तो एक की सिफारिश आ गई, उसको सिफारिश पे छोड़ दिया गया, शिफात किसी ने कर दी उनकी, उनको ले गए, उन्हें तौरिया भी कर लिया, तकिया भी कर लिया। आठवां जो ये शख्स था, इसने वहां जाकर भी अपने अकीदे का ऐलान किया कि मैं इसीलिए यहां तक आया हूं कि तुझे बता सकूं कि अली मेरा अमीर है और अली से लड़ने वालों से मेरी भी जंग है, जो अली के खिलाफ है मैं उसके खिलाफ। तो इसको तैश में वापस भेजा गया कूफा, और कूफे में ज़ियाद ने कब्र खुदवा के इनको जिंदा दफना दिया। ये अली के इस गरोह के आखिरी फर्द का अंजाम था कि इसे जिंदा दरगोर कर दिया गया। ये अली के वो चाहने वाले जिनका मैं जिक्र आपसे करने के लिए बैठा हूं, इंशाल्लाह जिंदगी रही कल और लेकर चलेंगे। आज ही दो शख्सियतों का आपसे तारुफ करा दिया, दोनों सहाबी रसूल और दोनों अली के सहाबी, दोनों सहाबी अली, दोनों सहाबी। क्या सलूक हुआ हुजूर के साथ, हुजूर ने अली के साथ? मैंने बताया कि इनके कत्ल पर पूरे आलम इस्लाम में एक अजीब सी कैफियत थी कि इसको मार दिया, इसको मार दिया, लेकिन हिम्मत नहीं थी खड़े होने की, किसी में हिम्मतें तोड़ दी थी। उसने ऐसे सफाक गवर्नर बिठाए थे, उन्होंने मार मार के कमर तोड़ दी थी लोगों की। और मैंने अर्ज किया कि कूफे में ये केस जो हुआ ये किसने, शियों ने किया था? तारीख कह रही कि ढूंढ के निकाले गए बनी उमैया के हामी और आले अली के दुश्मनों को, 70 को निकाला गया, उन 70 ने गवाही दी। 70 में से कोई 10-12 के तो नाम भी है, मेरे पास भी पड़े हैं उनके नाम लिखे हुए हैं सब कि कौन कौन था आगे आगे, उनमें से एक भी नहीं था। लेकिन वही तारीख का धुंधलका, तारीख का फ्रॉड कि जो भी हुआ डाल दो शियों के पास, शियों ने बेवफाई की, शियों ने छोड़ दिया, शियों ने ऐसा किया, शियों ने वैसा किया, शियों ने वैसा किया। नहीं, ये थे शिया, ये थे अली के शिया कि जिनकी शैरक पे तलवारें रखी गई मगर इन्हें हाथ नहीं उठाया, अली की मोहब्बत से हाथ नहीं उठाया। और कहीं भी ऐसे आए, हत्ता के वाकई करबला के बाद भी अगर कोई ऐसा आया है ना, जहां जहां, चाहे वो इब्ने ज़ियाद का दरबार हो, चाहे वो यजीद का दरबार हो, चाहे वो नाबीना साहबी हो, खड़ा हो जाता था, चाहे वो बुजुर्ग साहबी हो, अनस इब्ने मालिक हो या मालिक इब्ने अनस, कोई एक था इनमें से साहबी रसूल, जब उसने तौहीन की है, लबों पे छड़ी लगाई है, तो कांपते हुए खड़े हो गए थे, मैंने इन लबों पे अल्लाह के रसूल को बोसा देते देख। जब लोगों का ये आलम था तो मुझे बताइए, जगह जगह हर मकाम पर ज़ैनब के सामने उसके भाई का सर है। बस चंद मिनट सानिया जहरा का जिक्र और आपकी जहमतों को मैंने तमाम किया। शरीकतुल हुसैन है ना, सानिया जहरा ऐसा है, अपने बाबा की जीनत, अपने बाबा की जीनत। जैनब ना हो करबला अधूरी। क्यों लाए हुसैन? इसीलिए तो साथ लाए थे, जानते थे कि अगर जैनब ना हुई तो जलते हुए खेमों से इमामत को बचाएगा कौन, कौन बचाएगा? जैनब ही तो है कि जिस खेमे से निकलती थी पुश्त पे सैयद सज्जाद को ला दे। ये सैयद सज्जाद नहीं है, ये इमामत है, इमामत। इस इमामत को बचाने की जिम्मेदारी, कितनी जिम्मेदारियां अकेले जैनब उठा रही है। मौला आपकी बारगाह में ये गुलाम, ये नाचीज गुलाम, इब्ने गुलाम, इब्ने गुलाम दस्त बस्ता अर्ज करते हैं, जनाब सीदुल शुहदा की बारगाह में, मौला आपके लश्कर में जिम्मेदारियां अलग अलग थी ना, कोई मैमने पर था, कोई मैसरे पर था, कोई मुकदमतुल जैश पे था, कोई कल्ब लश्कर में अलमदार बन के खड़ा था, खेमों का पहरा देने वाले अलग थे, खंदकें खोदने वाले अलग थे, उन खंदकों में लकड़ी जलाने वाले अलग थे, अलग अलग थे ना।
लेकिन असर आशूर के बाद अकेली जैनब, अकेली जैनब कभी अली बन जाती है, कभी हुसैन बन जाती है, कभी टूटा हुआ नैजा उठा के अब्बास बन के असीरों के गिर्द पहरा देती है, अहले बैत के गिर्द पहरा दे रही है। शाम गरीबा में यही हुआ था ना, सकीना को बचाना है, बच्चों को ढूंढना, बीबियों को ढूंढना, और उसके बाद सबको एक जगह बिठाकर अब पहरा दे रही है। यकीनन अपने भाई को याद करती होगी, अब्बास देख कल रात जो जिम्मेदारी तू अदा कर रहा था आज जैनब को अदा करनी पड़ रही। हौसला तो देखिए, जैनब ने भाई का गला कटते देखा है 70 कदम से, 70 कदम से। और ये भी बता दें आपको, जब सानिया जहरा खेमे से निकली थी ना पुकारती हुई, मेरा भाई मेरा भाई, लोगों बताओ किस तरफ है मेरा भाई, किस समत में गिरा है, तो हुसैन ने देख लिया था, हुसैन ने देखा था, निगाहें पड़ी थी जैनब पर। क्या किया था हुसैन ने, अपने आप को एक नशेब में करवटें लेके गिराना शुरू किया था। क्यों नहीं चाहते थे हुसैन मेरी बहन इस आलम में मुझे देख ले। और जब जैनब को भाई नजर ना आया तो एक टीले पे चढ़ गई, वही तिल्ले जैनबिया टीले पे चढ़ गई थी। कितना फासला है जाके देख लीजिए, आज भी 70-80 कदम इससे ज्यादा, इसलिए 70 कदम कहा जाता है, कत्लगाह का उससे फासला इतना ही है। वहां से जहरा सानिया जहरा देख रही है और चिल्ला कर पिसरे साथ को आवाज दियो, पिसरे साथ तू देख रहा है फरजंद रसूल खुदा कत्ल किया जाता, कत्ल किया जाता। और कुछ ही देर के बाद जब हातिफ गैबी की निदा गूंज रही थी आसमान और जमीन के दरमियान, अला कद कुतिल अल हुसैन बे करबला, अल्लाह कद कुतिल ज़ुबह अल हुसैन बे करबला, अज़ादारान हुसैन अब जैनब को कोई फिक्र नहीं सिवाय एक फिक्र के कि मेरी चादर कैसे बचेगी। सिर्फ खेमों को जला देते, सिर्फ खेमों को जलाने पे इक्तिफा थोड़ी की, बीबियों के सरों से चादरें छीनी गई और जो मुजाहमत करती थी ताजियानों से उसे मारा जाता था। नहीं पढ़ रहा रिवायत के असली अल्फाज जो हैं, ताजियानों से मारा जाता था। अब मरहला खत्म नहीं हुआ, शाम गरीबा भी गुजर गई, अब इसके बाद करबला से कूफा, कूफे से शाम। पहले लश्कर का अमीर है हुसैन और अलमदार थे अब्बास, अब लश्कर का अमीर है जैनुल आबदीन और जैनुल आबदीन की अलमदार है जैनब। लेकिन ए जनाब अब्बास, ए अलमदार हुसैनी, ए वफाओं के ना खुदा अब्बास, आपकी फौज के हाथ खुले हुए तो थे, आपके सिपाहियों के हाथों में तलवारें तो थी, बर्चियां थी, सिपर थी, खोद फैने हुए थे। आइए सानिया जहरा के सिपाहियों को तो देखिए, सरों पे चादरें नहीं, हाथ बसे पुष्ट बंधे हुए। ए अब्बास अलमदार, आपके सिपाहियों में अली अकबर, कासिम औन मोहम्मद, हबीब इब्ने मज़ाहिर, मुस्लिम इब्ने औसजा, जैनब के सिपाहियों में उम्मे लैला, उम्मे रुबाब, उम्मे कुलसूम, रुकैया, सकीना। बता चुका आपको शाम के बाजार का हाल, जब दाखिले की बारी आई थी ना दरबार में, क्या मंजर होगा दरबार का कि सानिया जहरा ने इनकार कर दिया था दरबार में जाने से। इस आलम में जैनब इस दरबार में नहीं जाएगी। क्यों? मैं दरबार की मंजर कशी सारी नहीं कर सकता, बस इतना बता दूं कि 400 से ज्यादा गैर मुस्लिम गैर मुल्की सफीरों नुमाइंदों को बुलाया गया था तमाशा दिखाने के लिए। मैं उस दरबार की जो कैफियत थी मजबूर हूं वो भी बयान नहीं कर सकता। बस यूं समझ लीजिए कि वहां कोई अपने होश में ना था, बस आप पहुंच गए मतलब तक, मेरा मतलब हल हो गया। मुझे बताओ ये रसूल जादियां कैसे, शिमर ताजियाना लेकर आगे बढ़ा,
सैयद सज्जाद की पुष्ट पे ताजियाने बरसना शुरू। कहो अपनी फूफी से इसी आलम में दरबार में जाना होगा। जंजीरों का लंगर समेटा आए जैनब के पास, फूफी अम्मा ये इम्तिहान भी देना होगा। इसी आलम में दरबार में जाना होगा। सानिये जहरा ने हसरत से अपने भतीजे की तरफ देखा, ए मेरे लाल तू मेरे वक्त का इमाम है। लेकिन अभी जैनब से बद्दुआ का हक किसी ने नहीं छीना, अभी जैनब से नफरीन का हक किसी ने नहीं छीना। रुख फेर कर आवाज दी उम्मे कुलसूम, उम्मे लैला, उम्मे रुबाब, सकीना, रुकैया, बस अब मैं इस कौम जफाकार के लिए बद्दुआ करती हूँ, तुम सब आमीन कहना। कहती हैं रिवायतें जैनब ने बद्दुआ के लिए हाथ उठाए। अरे मैं कहता हूँ जैनब हाथ कैसे उठाएगी, हाथ तो पसे पुष्ट बंदे हैं। हाँ रुख अनवर को उठाया था, जो ही रुख अनवर को बुलंद किया सामने नोके नैजा पे भाई के सर पे निगाह पड़ी। क्या देखा जैनब ने, भाई की आंखों से अश्क जारी हैं, तड़प उठी जैनब। माँ जाए ये पसे शहादत, ऐसा कौन सा जुल्म हो गया क्या आपकी आंखों से अश्क जारी हैं। नो के सिना पर तिलावत करने वाला सरे हुसैन गोया हुआ, बहन सारी मेहनत जाया हुई जाती है, सारी मेहनत अकारत हुई जाती है। जैनब ये मरहला भी तय करना है, ये इम्तिहान भी देना है, इसी आलम में दरबार में दाखिल हो जाओ। जैनब ने सर झुकाया, दरबार में दाखिल हुई। लेकिन इतना हुआ कि सब बीबियों ने जैनब को अपने हलके में, सानिये जहरा को अपने हलके में ले लिया। जैनब अपने मरने की दुआएं ना करे तो क्या करे। अजादारो यजीद नहस ने पूछा तख्त से, क्या इनमें अली की बेटी भी है। बताया गया कि है। कहा सामने लाओ, मुझे कुछ बात करना है। इतना सुनना था, फिजा सानिये जहरा के सामने आ गई। खबरदार जो किसी ने कदम बढ़ाया होगा। यजीद तैश में सवाल करता है, ये खातून कौन। बताया गया इस घर की कनीज फिजा, जल्लाद को हुक्म दिया आगे बढ़ इस कनीज का सर कलम कर दे। हबशी जल्लाद आगे बढ़े, फिजा ने चारों तरफ निगाहें दौड़ाई दरबार में और आवाज देकर कहती है, दर्जनों हबशी गुलाम खड़े थे। कहा मैं तुम्हारे कौम कबीले की हूं, और ये देखो तुम्हारे कबीले की औरत के कत्ल का हुक्म देता है। क्या हो गया तुम्हारी गैरतों को। हबशी गुलामों की गैरतें जाग उठी, शमशीरें बेनियाम की पहुंच गई यजीद के सर पे। इस औरत के कत्ल का हुक्म वापस ले, वरना भी दरबार में शमशीर चलेगी, अभी खून की नदी बह जाएगी। घबरा गया यजीद, चिल्ला कर जल्ला से कहा, रुक जा, आगे मत जाना, इस कनीज को कत्ल ना करना। सानिये जहरा से ना रहा गया, मदीने का रुख करके कहा, नाना देख लिया, नाना देख लिया, कनीजों के दिफा के लिए कितनी शमशीरें बेनियाम हो गईं। किसी की गैरत न जागी। आगे बढ़कर कहता, मेरे रसूल की बेटियां हैं। अजादारो जब तक सानिये जहरा दुनिया में रही खतरा थी, खतरा थी बनी उमैया के लिए। क्यों, करबला की जीती जागती मिसाल, हर जगह करबला, हर जगह करबला, हर जगह करबला। और उसी सिलसिले में जब शाम का सफर हुआ, बेचैन थी अपने भाइयों से मिलने के लिए, हुसैन से मिलने के लिए, अब्बास से मिलने के लिए। जिंदगी में कोई मजा ना था, 24 घंटे आंखों में करबला थी। लेकिन ऐसे कैसे जाती, अब्बास की बहन थी। बस अजादारा ने हुसैन, यही साजिश तैयार की गई बनी उमैया की। सानिये जहरा जब अपने शोहर के बाग में थी, वो मलून आगे बढ़ा है, बेलचे का वार किया सर रसूल की बेटी के सर पे। बस ये कजा थी, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन,
कौन। शाम से खबर पहुंची मदीना, मदीने में अब कोई रोने के लिए रोकने वाला ना था। हाशमियों में कयामत बरपा हुई, जैनब का मातम शुरू हुआ। या हुसैन وفاطمه